क्या आपको पता है कि नई गाड़ियों को इतने बड़े बड़े कंटेनर्स में कैसे लाया जाता है? तो हे एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो आज अपने पास 3 नई व्हाइट ब्यूटीज आने वाली होती है दिल्ली से, जिनका कुछ इंस्पेक्शंस करने के लिए मुझे जाना होता है। कुछ ही देर वेट करने के बाद अपना कंटेनर भी आ जाता है, तो मैं भी उसी गाड़ी में बैठ जाता हूँ और लेके आ जाते हैं सीधा स्टॉक यार्ड। वैसे गाड़ी देखो आप, कुछ इस तरीके से लोड होके आती है दिल्ली से। फिर सारी गाड़ियों को उतारा, उनके टूल्स और गाड़ी में कहीं डैमेज वगैरह तो नहीं है, सारी चीजों को चेक करते हैं। और एक चीज, उस दिन एक भी ऑटो नहीं मिल रहा था गाइस, तो भाई मेरे को लिफ्ट देते देते आना पड़ गया था घर।